तो गाइस ये भाई साहब चॉकलेट की मदद से कमाल कमाल के चीजें बनाते हैं, जैसे चॉकलेट की बाइक, चॉकलेट का ड्रैगन, चॉकलेट की कार। ये भाई साहब चॉकलेट से कुछ भी बना देते हैं। अगर आपको कुछ भी चॉकलेट से बनवाना हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बताना। आज इनकी गर्लफ्रेंड ने चैलेंज किया है कि तुम मुझे एक बनाकर दिखाओ, और ये कहाँ पीछे हटने वाले थे, ये लग गए जिराफ बनाने। लेकिन उसे देखने से पहले जो भी हमारे वीडियो को देख रहा है वो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना, ताकि अगला वीडियो देख सको। और देखते ही देखते हमारा जिराफ भी रेडी हो गया। फ्रेंड का चैलेंज पूरा किया, लेकिन तुम लोग भी अपना चैलेंज पूरा करो। सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलना।